Dear people, clear, public, inform public, provided must be very honest, unbiased, objective, that's important. The media people, please carry continuously thorough investigation. All these, because of the spot where you have some doubt, thorough investigation. And those concerned people side also made clear all your work must be transparent. So that's my view. So I feel no problem. Come here, meet people and talk. Because of some criticism, remain distance, not much use. Come face to face and talk. Because frankly, bluntly, truth always remains truth. So more talk, more investigation, truth become more clear, clear, clear. Shame on you!
Hey, Mama!
अमर रहे, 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 Hello!
आज तीजू के स्थानीय भारत के नागरिकों को मेरा नमस्कार। आज यहाँ हम तिब्बतीय महिला संगठन के नेतृत्व में ये रैली इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि नेशनल मीडिया यूट्यूबर और इंस्टाग्राम के थ्रू हमारे धर्म गुरु हिज होलीनेस द 14 दलाई लामा के खिलाफ बहुत गंदा वीडियो दिखाया के उन्हें बदनाम करने की कोशिश किया गया है। 28 फरवरी 2023 के कुछ इवेंट के दौरान हमारे धर्म गुरु जी को एक भारतीय बच्चे ने हक करने की रिक्वेस्ट की और हमारे धर्म गुरु जी ने उन्हें हक किया और एक परदादा की तरह प्यार किया, लेकिन करीब डेढ़ महीने बाद क्यों इस वीडियो को काट चाट और एडिट करके 5 सेकंड का वीडियो वायरल मीडिया में दिखाया और ये वीडियो बहुत तेजी से फैल रहा है और हमारे धर्म गुरु जी को बदनाम करने की कोशिश किया जा रहा है। अभी तक ये जानकारी मिल रहा है कि पिछले पीआरसी इसके पीछे पीआरसी लीडर का हाथ है और कुछ लोगों को प्रेस देकर और कुछ लोग अनजाने में बिना एनालाइज किए और कुछ लोग बिना पूरे वीडियो देखे इस वीडियो को वायरल कर रहा है जो उन्हें नहीं करना चाहिए था। हालांकि अब तक कुछ मीडिया ने अपनी गलती मानकर माफी मांग लिया है, लेकिन जो आज तक अपनी गलती नहीं मांगा है उनके खिलाफ हम प्रशासन से अपील करती हूं कि उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की कृपया करें। His Holiness the 14th दलाई लामा अब 87 साल के हो गए हैं और अब तक उन्होंने हमेशा विश्व में प्रेम की प्रेरणा, करुणा और शांति के लिए बहुत काम किया है और करते रहेंगे और दुनिया के सभी लोग उन्हें बहुत चाहते हैं और बहुत मानते हैं। वो दुनिया के कई बड़े हस्तियों से मिलते हैं और उनसे मजाक के तौर पर कभी किसी के नाक पकड़ के, कभी उनके मूछे तो कभी उनके मुंह से खेलते हैं और बच्चों से तो उन्हें बहुत लगाव है और बहुत प्यार है। इस एंटी दलाई लामा वीडियो से उनके चाहने वालों और हम सभी तिब्बतियों के लाखों लोगों को बहुत दुख पहुंचाया है, इसीलिए आज हम सभी तिब्बतियों तीजों के सभी अरुणाचल के जनता और मीडिया से ये अपील करती हूँ कि प्लीज प्लीज हमारे धर्म गुरु जी हिज होलीनेस द 14 दलाई लामा को सपोर्ट करें और सच को सामने लाने में हमारी मदद करें। दलाई लामा दलाई लामा दलाई लामा मीडिया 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 हिज होलीनेस द ग्रेट 14 दलाई लामा इज नोन फॉर हिज कंपैशन एंड ह्यूमरस नेचर। He has been traveling the world to spread his message of peace, non-violence, and compassionate responsibility to all the sentient beings. He is the epitome of the selfless individual. We express our deep concern and immense sadness over the recent misinterpreted short clip without any contextualization on your platform for the deliberate purpose of commercial sensationalize. The meeting of His Holiness and the child, which took place over half a month ago, is being met with harsh criticism around the world. To you, this act of unethical journalism may be the normal professional practice where you may not have to answer your conscience or even fear any consequences for the damage you have inflicted. Despite knowing the impeccable character and service of His Holiness has dedicated to the service of His people and the world at large, the media did not even take a second to stress the character of the 87 years old, highly revered person who may be one of those few people left in the world uncorrupted by this new world order of hypersexualized beings and societies. And this is the quality of compassion, transparency, positivity and humor of His Holiness which has shockingly come into question. In a nutshell, they had misinterpreted a pivotal moment between the Dalai Lama and the young Indian boy. Hence, we demand an apology from the media outlets for
government of India to investigate this matter further and find the root cause of this major issues. Long live! Jai Lama! Long live! Jai Lama! Long live! Jai Lama! Maybe and maybe! The truth! Maybe and maybe! Show the truth! Maybe and maybe! Show the truth! लेकिन बहुत सारा ने अभी माफी मांगा है जब उन्होंने फुल वीडियो को देखा है ना, तो फिर वहाँ से इंटेंशन भी क्लियर होता है कि मतलब आपका ऐसा ही कुछ नहीं था बोल के इसको मैनिपुलेट किया हुआ है आपका पूरा जो है ना कहानी को मैनिपुलेट करके शॉर्ट करके एडिट करके और सेंसेशनलाइज करके और टैग कर दिया। अब उसमें आपका जब हम देखते हैं कि जो वीडियो पहले जिसने भी डाला है ना वो सब पहले से ही चाइनीज गवर्नमेंट का सपोर्टिव है आपका। अगर आप आजकल तो बहुत सारे रिसर्च में यूट्यूब में अभी वीडियो निकल भी आ गया कि जिस जिसने फर्स्ट टाइम डाला हुआ है अलग अलग प्लेटफॉर्म में वो सब पहले से ही आपका दलाई लामा के खिलाफ में है या दूसरा देश के खिलाफ में है, चाइना के सपोर्ट में है, ज़ी जिनपिंग के सपोर्ट में है ना। अगर आप आजकल अभी मालूम चलने लग रहा है तो इसलिए हम लोग को लग रहा है कि इसके पीछे बहुत बड़ा षड्यंत्र टाइप का चल रहा है बोल के डिफेम करने का। लेकिन अभी जैसे कि आपका टिबेट में चाइना में दलाई लामा जो है सोशल मीडिया में बैन है बहुत टिकट से, अब इस क्लिप को लेके उन्होंने खुला मतलब आपको ओपन कर दिया सबको देखने के लिए डिफेम करेगा सोच के। लेकिन उसका जो उसने सोचा था उसका उल्टा हुआ है रिजल्ट। टिबेट में अभी सुनने को आ रहा है कि आदमी जो है अभी रिसेंटली कल एक टीचर को भी डिटेन कर लिया चाइनीज ने, वो वहाँ का आपका चाइनीज गवर्नमेंट ने, ये क्योंकि वो टीचर लोग वहाँ में उन्होंने एक्सप्रेस किया कि उन लोगों को बहुत खुशी हुआ और उन लोगों को लगा टिबेट में भी कि वो बच्चा बहुत लकी है, शायद उसने कुछ अच्छा कर्म किया होगा पहले कि ऐसा मतलब ब्लेसिंग मिला है। नहीं तो आपके टिबेट में भी सब इसी बहाने आपका चाइनीज का जो उसका इल इंटेंशन था लेकिन उसका उल्टा पड़ गया। मतलब टिबेट में सब खुश हो गया कि अभी इतना सालों डेकेड्स के बाद में दलाई लामा का दर्शन करने को मिला है बोल के आपका सोशल मीडिया में, क्योंकि उन्होंने सोचा कि डिफेम करेगा बोल के। तो मतलब ये कल्चरली डिफरेंट है ना थोड़ा सा आपका, किसी किसी को तो जेन्युइनली लगा भी हो सकता है क्योंकि वीडियो भी शॉर्ट है ना पूरा आपका। तो फिर किसी ने जब पूरा देखा तो माफ़ी भी मांगा है बहुत सारा ने अभी, और टिबेटन या कोई जो बुद्धिस्ट कम्युनिटी है लद्दाख में, सिक्किम, अरुणाचल, तवांग में भी सब उन्होंने भी मतलब मन से फॉरगिव भी कर रहा है कि ना वो तो टीचिंग ही है दलाई लामा की ना फॉरगिव कर, कोई सच में रियलाइज़ किया है कि उससे मिस्टेक हो गया, जज जल्दी कर दिया। ओके जी, हमारा आखिरी सवाल ये है कि आपका मतलब दिखाया था बिना रिसर्च करके आजकल वैसे वो जर्नलिज्म का एथिक्स होता है कि पहले फैक्ट चेक करना है ना, फिर आपका वीडियो जो है वो जेन्युइन है कि नहीं है पूरा फुल कॉन्टेक्स्ट को समझना, फिर जाके आपका पब्लिश करना, वो सब नहीं करते सीधा वो जैसे उसको मिला अटैक करके उसी को सेंसेशनलाइज करके आपका वो पूरा ब्रॉडकास्ट भी देखो कि ना कितना सारे ने देखा होगा ना, कोई तो मिसअंडरस्टैंड भी कर सकते हैं उससे। तो आपका है ना, और जो मतलब आपका अभी जो चाइनीज गवर्नमेंट का जो प्रोपेगेंडा एजेंडा है वो अगर आप जैसे हमको लगता है कि अगर आप इसमें दलाई लामा या जो भी आपका ये जो हिमालयन रीजन का जितना भी आपका बुद्धिस्ट है जिसको हर्ट हुआ है उसके सपोर्ट में नहीं आना, मतलब अब कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि आप चाइनीज का मतलब अननोइंगली सपोर्ट करना है क्योंकि उसको वही चाहिए, मतलब वो उसको दलाई लामा को डीलेजिटिमेट करना डिफेम करने से आपका उसका फ़ायदा होता है ना पॉलिटिकली। तो हम तो ऐसे सोचते हैं कि ना आपका कि सभी को मतलब सोशल मीडिया में जब आने के बाद अगर कोई ऐसे वीडियो देखा है उसको डिस्टर्ब हो रहा है तो पहले कल्चर के बारे में देखो, पूरा फुल वीडियो को देखो, फिर जाके अपना मतलब व्यू बना के फिर अगर सपोर्ट कर सका तो मेरे को लगता है कि मतलब ना आप ह्यूमन काइंड के लिए ना सपोर्ट कर रहा है क्योंकि दलाई लामा इतना सालों से ज़िंदगी भर उसने कम आपका दुनिया वर्ल्ड पीस के लिए इंटर रिलीजन हारमोनी के लिए ना इतना काम किया हुआ है ना, नोबेल पीस प्राइज विनर है। तो अगर आप उसके सपोर्ट में अगर आप ना अगर आप अपना मतलब पॉइंट रखता है या सपोर्ट दिखाता है तो मेरे को लगता है कि आप ह्यूमन काइंड के लिए अपना सपोर्ट किया तो यही आप करते हैं।
मिसले ताबे याने दे पने तो के नारे न्यांदा दो सुबाने ते मुके जीवा के Hello.